सो हेलो गाइज, मैं राम रतन मिस्त्री पंचरवाड़ा शामली पानीपत हाईवे से ऑन रोड सर्विस में हमारे चैनल में आपका स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, हम जैक कैसे लगाएंगे। ये जैक 90 टन का है और करीब 50 टन गाड़ी में वजन है, तो कम से कम भी 90 टन का जैक जरूर लगाएं आप। ये नीचे प्रेशर वाला जैक है, ये इसमें कोई दिक्कत नहीं होती। बड़े ध्यान से लगाएं दोस्तों इसको, क्योंकि सारा वजन गाड़ी का इसी जैक पर आने वाला है। जैक लगा दें और पूरा जैक उठ जाए तो पहिया ऊपर उठ जाए तो लॉक का इसका होता है, ये लॉक लगा देना। ये दिख रहा है जो देखिए दोस्तों, बोल्ट सारे खुल चुके हैं। टायर बाहर निकाले बड़े ध्यान से, काफ़ी वजन होता है टायर में। इसके अंदर वाले टायर में पंचर है, अंदर वाला टायर बनाना है और साइड में रख दिया निकाल के। अब इसकी बारी है। कई बार दोस्तों ये टायर फंस जाता है, इसको ध्यान से निकालें। ये तो फंसा नहीं था, इस करके जल्दी निकल गया। अब बारी है लॉक ओपनिंग की। देखिए लॉक हम कैसे ओपन करते हैं ट्रक टायर का। पहले दोस्तों ये टायर चिपका होता है, इसकी कन्नी अच्छी तरह छुटा ले। कन्नी छुटाने के लिए आपका बेस्ट जुगाड़ है 3-3 इंच की एंगल की पत्ती रखें और एक बड़ा सा 5 किलो का कम से कम घन रखें और ऐसे लगाएं और मारें। इसमें क्या होता है, इतनी ताकत नहीं लगती। अगर आप टायर लीवर से मारोगे तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। इससे क्या होता है, इससे पूरा 5 किलो का वज़न पूरा पड़ता है ना। हाँ, एक हाथ से आप 5 किलो वजन उठा भी नहीं सकते, मार भी नहीं सकते जल्दी सी। लेकिन इससे ये बेस्ट जुगाड़ है, आसान जुगाड़ है और कितना भी टाइट टायर हो छूट जाएगा। अब लोग देखते कैसे निकालें। लोग निकालने का बड़ा ही आसान तरीका है ये देखिए दोस्तों, ये कितना जल्दी निकल चुका है लोग। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। ये जो नया हाईवे बना है शामली पानीपत से, इस पे हमारी गाड़ी खड़ी होती है और यहीं पे हम टायर बनाते हैं। ये नीचे रखने के लिए एक 12 नंबर रिम होता है इसका अल्टिका का, वो रखे नीचे रखने के लिए। और अगर इस साइड से भी कन्नी चिपी होती है तो यही तरीका इधर अपनाएं आप। ये देखिए, ये देखिए, ये ऐसे बड़ी जल्दी और बड़ी आसानी से और ताकत भी कम लगती है और कन्नी छूट जाती है, टायर बाहर निकल जाता है। लेकिन ये टायर बहुत टाइट था दोस्तों, इसमें बहुत टाइम लगा है निकालने में। नहीं तो वैसे 2-4 चोट में टायर निकल जाता है बाहर। हाईवे पर है ना, इस करके आवाज़ अलग से रिकॉर्ड करनी पड़ती है वीडियो में। साथ के साथ अगर बोलते रहते हैं तो आवाज़ अच्छी नहीं आती और आप अच्छी तरह समझ भी नहीं पाओगे। तो देखिए दोस्तों, ये टायर बहुत टाइट था, मैंने इसके नीचे डबल रिम रखा है और
इधर से भी फिर भी वही एंगल पत्ती लगा के चोट मारनी पड़ी, पानी डालना पड़ा, जाम हुआ था टायर काफ़ी। हल्का पानी भी लगा सकते हैं आप इसमें शैम्पू का। ये अभी भी टायर इसके अंदर फंसा हुआ है, अभी भी यहाँ भी आप एंगल पत्ती लगा के चोट मार सकते हैं ऐसे। देखिए ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। ये देखिए निकल गया ना, बड़ी आसानी से निकलता है ऐसे टायर। हम मिलेंगे आपको पानीपत से शामली, जो नया हाईवे बना है 4 लाइन, इस पे हमारी गाड़ी हम खड़ी करते हैं कहीं भी हो। ये जमुना टोल टैक्स से और शिवा गांव से कहीं भी हो, आप हमारे पर नंबर पर फ़ोन कर सकते हैं। गाड़ी हम वहीं पर लेके जाएंगे और पंचर बनाएंगे, टायर बनाएंगे। मोबाइल नंबर वीडियो में दिखाएंगे आपको, आप वीडियो में बने रहिए, वीडियो को पूरा देखें तो समझ में आएगा दोस्तों। ये इसमें पंचर मिल चुका है, अब पंचर बनाएंगे इसका हम। ये पंचर यहाँ से जैसे मिल जाए जल्दी से, हवा निकालने के बाद इसमें हम माचिस की तिल्ली लगा देते हैं। पंचर इसमें डबल है दोस्तों, और इसमें कील का पंचर है। ये देखिए दोस्तों, हम रेग मार से साफ करेंगे इसको, ट्यूब को अच्छी तरह पहले, फिर इसमें पंचर बनाएंगे। और दोस्तों पंचर सिंगल पंचर लगाकर इसमें हम आपको दिखाएंगे, डबल पंचर ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी, तो सिंगल पंचर है जो वही लगाएंगे हम इसमें पहले। रेग मार से अच्छी तरह साफ करें टायर ट्यूब को बिल्कुल। इसमें ज़्यादा टाइम इस करके लग रहा है दोस्तों, इसमें थोड़ा लंबा पंचर लगाना पड़ेगा 30 नंबर। हाँ, इस पर वो ज़्यादा थोड़ा ट्यूब ज़्यादा साफ़ करनी पड़ेगी। इसके लेग मार है हमारे पास मशीन। पहले दुकान पे तो मशीन रखते थे, अब क्या हुआ, मशीन ने जो दुकान चेंज की तो मशीन पता नहीं इधर उधर होगी, पता नहीं किधर रास्ते में जाते वक्त घर गिरी या कहाँ पे गिरी, या दुकान में ही रह गई। वो मशीन मिली नहीं, मशीन लेके आएंगे 2-4 दिन में और फिर मशीन फिट कर देंगे। अभी तो रेगमार से ही काम चला रहे हैं। रेगमार भी वैसे अच्छी चीज़ है, कोई दिक्कत नहीं है, बाकी इसमें टाइम लगता है और मशीन से जल्दी हो जाता है। अच्छी तरह सलोशन लगा लें और सलोशन लगा के इसको सुखा भी लें। हवा से फूंक मारे इसमें, हवा ये सूख जाती है हवा से।
फिर ऐसे टायर पे लग के इसको ट्यूब को, और रोलर होता है हमारे पास, इससे दबाएं अच्छी तरह। इससे होता है दोस्तों पंचर अच्छी तरह चिपक जाता है, हवा नहीं रहती बिल्कुल भी इसमें। तो पंचर बन गया दोस्तों। अब देखते हैं कैसे फिट करें इसको। 2 मिनट ही ना बंद कर ले फोन ने, इसमें आवाज चली जावा ना, कॉपीराइट आ जाए। नलकी के सुराख में नलकी सामने रख के और नलकी अंदर फंसा दें ऐसे। ये ऐसे आसानी से टायर फिट हो जाएगा। ये टायर बहुत टाइट है, इसमें ना चोट मारनी पड़ेगी टायर लीवर से और हथौड़े से। जैसा था ऐसा ही फिट हो जाएगा। ऐसे चोट मार सकते हैं आप अगर टायर टाइट हो। देखें ट्यूब टायर लीवर के अंदर सामने ना फंस जाए, नहीं तो ट्यूब कट जाएगी। आसानी से लग जाता है, वैसे जगह काफ़ी होती है इसमें। टायर लीवर लगा के, हथौड़ा लगा के पहुंचा दिया अंदर। अब लोग देखें कैसे फिट करें। दोस्तों अगर लॉक टाइट हो तो आप ऐसे फिट कर सकते हैं। आपको करना क्या पड़ेगा, लॉक और जो रिम है इसके बीच में हथौड़ा रखना पड़ेगा आपको। दिखाएंगे आपको कैसे। इसका लॉक टाइट है। अब देखिए, छोटा थोड़ा ऐसे रखें, ऐसे टायर लीवर से दबाएं और फिर ऊपर से हथौड़े से चोट मारें दूसरे से। ये देखें, ये बड़ा ही आसान तरीका है लॉक फिट करने का। इसको आगे आगे सरकाते रहें, जैसे जैसे जितना फिट होता है लॉक, फिर उसको आगे लगा लें टायर लीवर को और हथौड़े को ऐसे। फिर आगे लगाएं ऐसे। ये देखिए हो गया फिट। ये रबड़ भी ज़रूरी होती है दोस्तों, रबड़ लगा दें। ये एक बार फिर मैं आपको अपना एड्रेस बता रहा हूँ। शिवा से शामली जो हाईवे गया है उसके हम सेंटर में खड़े होते हैं। हमारी गाड़ी खड़ी होती है, गाड़ी के अंदर ही पूरा सेटअप हमारा फिट है। और आप बीच में कहीं भी अगर आपकी गाड़ी में पंचर होता है तो हम हाईवे के बीच में खड़े होते हैं, शामली से और पानीपत टोल टैक्स से और शिवा पानीपत से, उसके बीच तकरीबन बीच में खड़े होते हैं हम।
और जैसे भी जिधर भी किसी का फ़ोन आ जाता है तो वहीं पे हम पहुंच जाते हैं पंचर लगाने के लिए। आप ज़रूर संपर्क करें हमारे से। फ़ोन नंबर अभी वीडियो में दिखाएंगे, हमारी गाड़ी पे लिखा है, वो गाड़ी भी दिखाएंगे आपको। अच्छा वीडियो पूरी कंप्लीट होनी चाहिए टायर की भाई की यूट्यूब पे लेनी है भाई। देख ले अपनी टायर वाले है, बहुत बढ़िया काम करता है, कम से कम कीमती में काम करता है और टायर अच्छे बनाता है। बस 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 भाई को पहचान लिया, रात बिरात कहीं भी हबे पे बन जाएगी। शामली पानीपत वाले हबे पे टायर बनाते हैं, बंदा बहुत अच्छा की काम करता है भाई साहब। क्या नाम है आपकी भाई साहब? रतन सिंह। रतन सिंह। कहाँ के रहने वाले? यहीं का है, यहीं अगल बगल कस्बे का रहने वाले हैं। कभी भी फ़ोन कर लिए, रात बिरात कहीं भी अच्छी सी टायर बना देंगे फिट फाट करके। बाल मिला देना भाई साहब। ये देख लो नीचे से आ रहा है ड्राइवर, ये ऐसी ड्राइवर भाई खली है ये। कितनी बारी जाओगी? ये गाड़ी है सोनीपत वाले गुज्जर का, सुनील भाई गुज्जर। रिपर कंटेनर है, रिपर में चलता है। इधर दिखा दे। बस बस भाई साहब, आपकी भी बन रहा है, पूरी गाड़ी की बना दी है, पूरी समस्या हल कर दो आराम से। भाई अपना मोबाइल नंबर बता दो, इसी पे डाल देते हैं नंबर भी। मोबाइल नंबर आ जाएगा वीडियो में, गाड़ी पे दिख रहा है। अच्छा अच्छा, गाड़ी पे दिख रहा है। हाँ बिल्ली। बेटा मेरी गाड़ी बड़ी खड़ी है, इसमें पंचर हो रहा है, पंचर लगवाया है, अब लेके जाऊंगा। हाँ? सारा कोई जगह फोन नहीं कर रहा, वीडियो कॉल कर रहा। मारिए भाई, दनादन मारिए। वो बता दे कौन सा फोन होगा, वो बता दे मुझे। ज्यादा करने बिना कैसे करिए बोले बिना।
हो गए उस्ताद जी? बंद कर हेलो दूं? दोस्तों, बताइए वीडियो कैसी लगी आपको, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये हमारी गाड़ी है, इसके फ़ोन नंबर लिखा हुआ है, अभी देख लेना आप, हो जाएंगे। और वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो चैनल को ड्राइवर सब्सक्राइब के जरूर बैठने के करें लिए दोस्तों। कुर्सी भी रखते हैं। हाँ, ये हमारे ड्राइवर भाई साहब हैं। सोने के पास में हाँ, सोने के पास तो रहता ही है साहब। ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, ये हमारी गाड़ी है। बस नंबर कहाँ लिखा है भाई? धन्यवाद दोस्तों। कहाँ? अच्छा। ये तो ये है पंचर वाले का नंबर।